लोगों की जिंदगी बदल के रख दी है। जैसे पहले ही साल में वादा किया था, वे टैलेंट मीट्स अपॉर्चुनिटी। अब कोई ओवरथिंक करता है तो लोग कहते हैं ज्यादा मत सोच, डीआरएस ले ले यार। लोग आजकल ब्रेकअप नहीं करते, स्ट्रेटेजिक टाइम आउट लेते हैं। So come on guys, a big cheer for this wonderful league जिसने हमें इतना कुछ दिया और दिया एक ऐसा हीरो जिसने 2008 में आईपीएल में डेब्यू किया और फिर पूरी दुनिया को डोमिनेट किया। Ladies and gentlemen, the king of 22 yards and a billion hearts. Let's hear it, the loudest, for the one and only, the GOAT, Mr. Virat Kohli. Just to put it in context, विराट भाई is the only player जो आईपीएल के शुरुआत से लेकर पूरे 18 साल तक खेल रहे हैं और एक ही टीम के साथ खेल रहे हैं, आरसीबी। He is the OG General of IPL. मैं थोड़ी सी हमाकत करूंगा। I will ask Kohli, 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 Kohli. I want to ask a question. Boys and girls, क्रिकेट भी खेलना है इसके बाद ना, जल्दी से बात करते हैं फिर इसकी शॉट्स देखते हैं। I want to ask him one question because ये इतने बड़े इंस्पिरेशन हैं। मैं भी रात भर जाग के अंडर 19 इंडिया क्रिकेट देखता था इनकी बैटिंग देखने के लिए। आई एम फॉर्चुनेट टू बी अलॉन्ग साइड हिम। और ये मुझे जरूर पूछना है इनसे कि जो जनरेशन नेक्स्ट है, बोल्ड है, और आप जो जनरेशन गोल्ड हैं, डू यू थिंक आईपीएल विल कंटिन्यू टू बी सो वंडरफुल एंड द जनरेशन गोल्ड विल कंटिन्यू टू शाइन एज यू डू एंड द अदर्स, और द जनरेशन बोल्ड will start making a bigger and a faster impact on this game?